सिर्फ जोतरा बनाकर चल दिए भोजी के विदाई करे के लिए। रास्ता में खून खराबा नहीं होना चाहिए। लड़की लोग अभी माफी मांग लेते। माता कमला अपना के बड़ा खेला के लग जाए। राजा से लड़ना जरूरी है। ये फैसा है राजा के भी आदर जेते कि राजा के राज में केहन पड़ जाता है। ठीक जा हम देखिए माता कमला एक सियार जंगल के राजा के आए ओकरा कहूं के समझला के कपड़ा खोल लिए नंगा ए जंगल में घूरे छे। राजा देखते तो भर सके हमरा के ऊपर वार भी कर सके, लेकिन माता कमला की कृपा हेते तो वार के हम नहीं माने छे। ऐसे ओई पार से ओई पार, लेकिन राजा के भी आ देते जे हमरा गांव के महिला के हम छे। ठीक अरे कोई है दरबार में? अरे कोई है दरबार में? क्या बात है? अरे भैया ये मौका है कि मौगी है? सुनो जी, बोलो बोलो। ये मौका मोगी कुछ नहीं है, खाल पियल है, खाल पियल। हाँ सुन, तो लड़की है कि लड़का? अरे खाल पियल है। ये ख्याल पियल है ना सर? हाँ। अरे इस दरबार का कौन होता है तुम? मैं इस दरबार का मंत्री हूँ। तुम कौन हो और किस लिए आए हो? जल्दी से बताओ तो पूरी एक ही बार में काट। हिजरा का फौज। ये तो नाम ये आलू भेल पीछे जब राजा यहाँ का इसका मंत्री हिजरा है, महिला टोटल है हिजरी। बोलो बोलो बात क्या है? छेड़खानी कर रहा है। इस दरबार का कौन है तुम? मैं मंत्री हूँ, मंत्री। किस लिए हो? सुनो, तो औरत हो या मर्द, हमको उससे कोई जरूरी नहीं। आगे बोलो। हम औरत मर्द से जरूरी नहीं रखते। जाओ अपने दरबार में बोल देना महाराज को जो कोई अभिभावक आया है आपसे मिलने के लिए। जाइए। पहले हमसे फरिया लो बच्चे। बाबू। हाँ बोल। बाबू है वो, बाबू। छपड़ा सीमान के हिजरी की हिजरा। आहो दे लिया होगा राजा
जी जल्दी आइए भला में होता जी आई हर नाती हो महाराज की जय। खुश रहो। कहो मुझे किस लिए बुलाए हो तुम? महाराज हाँ कोई व्यक्ति आपसे मिलना चाहता है। क्या? मैंने उसे दूसरे हवेली पर उसको मैंने बैठा कर रखा है ठीक है। और वो उल्टा पुल्टा बोल रहा है। आप एक बार हुक्म कीजिए उसका सर घर से अलग कर दूं। नहीं मंत्री, हट जाइए। सुनो, कोई भी बाहर से आए हुए लोग अतिथि के समान होते हैं, उसे मेरे पास बुला के लाओ। महाराज बोलो। रुको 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 खड़ा करीने मारिए। सुता के मारो सुसूत लागते। मैं जैसा करूं वैसा करो। जाओ तुरंत उसे बुला के लाओ। कना चिरे कर चुटका। हे जय खुश रहो। कहो कैसे आना हुआ मेरे दरबार में? मेरा ऐसा भाग था कि आपसे मुलाकात हो गया। मैं धन्य होती है आपको दर्शन करके। ठीक है महाराज ये कौन है? ये मेरा मंत्री है। क्यों? तुझे कुछ संदेह लगता है? ये पागल की तरह तो नहीं है? बताइए। ये पागल नहीं, ये मेरा मंत्री है। इससे थोड़ा तमीज से बात करो। उससे हम करेंगे तमीज से बात। हाँ क्यों नहीं? तुम मेरे राज में आए हो। मूंछ दिखाने की कोशिश मत करो। जी महाराज क्या बोलते हो? मेरे सामने महात्कर मत चमकाओ। मैं वो चीज हूँ। एक बार हुक्म कीजिए महाराज इसको काट काट के भी सुनो, तुम जिस काम से आए हो वो काम वही जो सिर्फ बात करो मुझसे। फिर हम इसको कह रहे हैं तभी से बात करो। मैं तो आपको मैं प्रणाम किया। आपने मेरे मंत्री के बारे में पूछा, ये आपका कौन है? मैंने बताया। ये लगता है ये आदमी का बच्चा है। बहुत बकवास कर रहे हो। दूसरी राज के मंत्री हो इसलिए मैं कदर कर रहा हूँ। नहीं तो सर से मूरी हटा के मैं चूस चूस के मैं खून पीता हूँ मैं। चलो ये जंगल किसका है? ये मेरा जंगल है। मैं और हमारे महाराज इसी रास्ता होकर के जा रहे थे। क्या कभी भी इस जंगल में शिकार आप नहीं खेले हैं? मैं तो बराबर अपने जंगल में शिकार खेलता रहता हूँ। क्या महाराज हमसे बात करते हैं? क्या कहना चाहते हो तुम? मेरा कहना है इस होकर के जा रहे हैं। इस जंगल में जितना भी आपका शिकार है वो गाली दे रहा। हम लोग को बर्दाश्त। क्या झूठ है? मैं बराबर जंगल में शिकार खेलता रहता हूँ। जो कि शिकार मिल जाएगा फिर क्या होगा? सुन लो, यदि ये बात झूठ निकली तो मैं छोड़ूंगा नहीं। झूठ होगा तो मुझे फांसी, नहीं तो आप बोलिए आपको क्या सजा मिलेगा? ठीक है, चलो मंत्री
चल के देखते हैं। चलो यदि- बेटा, चलो बेटा। पकड़ के चल। अगर महाराज ई बात कही झूठ निकली गेलो तकरा हम छोड़बो नहीं। उनसे भी लागल छै बीच कोई के प्रचार है तो बिटुआ ने देखी के सुनती के बच्चा छिए कोनो। सुनो, चलिए ना। चलो चल के देखते हैं। आर्य जाल चल मेरे मोती रे चल मेरे मोती रे ये मंत्री यहाँ तो कुछ दिखाई नहीं देता। कुछ दिखाई दे छा नहीं पर गाय के बाद झूठे आराम करे छे। महाराज की जय हो। प्रणाम प्रणाम महाराज। खुश रहिए महाराज हाँ ये खुशहाल जंगल आपका है? हाँ हाँ ये जंगल तो मेरा ही है। क्या इस जंगल में आप कभी शिकार नहीं खेले? क्यों नहीं, मैं बार बार शिकार खेलता रहा। आपका साथ आपको गाली बक रहा है। ये झूठ है। अभी प्रमाण लेना है तो अभी आप देख लीजिए, आपके नजरों के सामने साथ आपको गाली बक रहा है। सुन लीजिए और सुनिए, वैसे नहीं निकलेंगे साहब। पश्चिम की ओर से आग लगाइए, पूरब की ओर से आप खड़ा हो जाइए और देखिए साथ आपके सामने आएगा। मंत्री लगा दो, जंगलों में आग लगा दो। यदि बात सच नहीं निकली तो मैं छोड़ूंगा नहीं। छोड़ूंगा नहीं, 3-4 मिनट छोड़ देगा। ऐसा मूर्ख है, ऐसा मूर्ख है ये। जैसा मैं कहता हूँ सुनो, 25 साइड से आग लगा दो। मैं देखना चाहता हूँ कि कहाँ मुझे साथ गाली देता है। यदि गाली नहीं दिया तो इस दोनों को काट के रख दूंगा। ठीक है महाराज, आप साज का आवाज सुनिए पहले।
गुरु